क्या आपके घर में भी कोई ऐसा है जिसके खर्राटों की आवाज से पूरी रात नींद उड़ जाती है? कभी सोचा है कि आखिर खर्राटे आते क्यों हैं? असल में जब हम सोते हैं तो हमारा गला और मुंह के मसल्स रिलैक्स हो जाते हैं। इससे हवा को निकलने में रुकावट होती है और यही रुकावट हवा को कंपन में बदल देती है। वही कंपन की आवाज होती है खर्राटे। मजेदार बात यह है कि खर्राटे सिर्फ सोने की पोजीशन पर भी निर्भर करते हैं। पीठ के बल सोने वाले लोगों को खर्राटे ज्यादा आते हैं। कभी कभी मोटापा, सर्दी जुकाम या थकान भी इसकी वजह बन सकती है। वैज्ञानिक मानते हैं अगर खर्राटे बहुत तेज और लगातार आते हैं तो ये स्लीप एपनिया नाम की बीमारी का संकेत भी हो सकते हैं। तो अगली बार जब किसी के खर्राटे सुने तो बस समझ जाइए, ये सिर्फ नींद नहीं बल्कि उनकी सांसों का म्यूजिक है।